मज़ार ख्वाजा से आवाज आ रही है, यही मज़ार ख्वाजा से आवाज आ रही है, यही क्या चला भारत को हम चलाते हैं, ये क्या चला नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत उलमा आले सुन्नत, खाजा का हिंदुस्तान, खाजा का हिंदुस्तान। उस पे खुदा का अज़ाब आएगा, कहिए इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। मजा नहीं आ रहा। जरूर उस पे खुदा का अज़ाब आएगा, जरूर उस पे खुदा का जो मस्जिदों के मीनारों पे बम चलाते हैं, जो मस्जिदों के मीनारों पे बम चलाते हैं, जो मस्जिदों के मीनारों पे बम चलाते हैं, कि चीर के जिस दम दुनिया वाले मेरा सीना देखेंगे, मेरा सीना देखेंगे, जिस दम दुनिया वाले मेरा सीना देखेंगे, मेरा सीना देखेंगे, जिस दम दुनिया वाले जिस दम दुनिया वाले मेरा सीना देखेंगे, मेरा सीना देखेंगे, हैरत में, हाँ जी हैरत में, हाँ हैरत में, हाँ हैरत में पड़ जाएंगे जब दिल में मदीना देखेंगे, माशाअल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत और माया अहले सुन्नत, सर जमीने कसैया मधोपुर, कसैया के नौजवान, सारे हिंदुस्तान दिलबर शाही और माया अहले सुन्नत। बहुत खूब हजरत, बहुत खूब, क्या कहने हैं। पढ़ देंगे हम बगैर पढ़े मरेंगे नहीं। हैरत में पड़ जाएंगे जब दिल में मदीना पैदा हुए, पैदा हुए, पैदा हुए, पैदा हुए सरकार दो आलम सारे मलाइके बोले, मलाइके बोले, पैदा हुए सरकार दो आलम, वो थोड़े से रंग लाने की कोशिश करता हूँ जो उस वक्त में पढ़ता था, करता हूँ। पैदा हुए सरकार दो आलम,
पैदा हुए सरकार दो आलम सारे मलाइक ये बोले मलाइक ये बोले आमो नबी के आमो नबी के आमो नबी के आमो नबी के घर चल चल हम नूर नबीना दे देंगे नूर नबीना दे देंगे आमो नबी के घर चल चल हम नूरी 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 आमो नबी के घर चल चल हम नूर नबीना गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा देखना हो देखना होगर गुंबद खजरा आओ बरेली चलते हैं देखना हो देखना होगर गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा देखना हो देखना होगर देखना होगर गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा आओ बरेली चलते हैं आओ बरेली चलते हैं कि देखना होगर गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा आओ बरेली न होगर गुंबद खजरा ऐसा महसूस हो कभी 10 बजा है हाँ? देखना होगर गुंबद खजरा आओ बरेली थोड़े आवाज और हो आपकी देखना हो देखना होगर गुंबद खजरा आओ बरेली इधर देखो हम नींद भगाएंगे इधर देखो तो हमरे तरफ नींद भागेगी सुस्ता जाओ ऐसे बैठे बैठे हाँ ड्राइवर के बगल में सोइएगा तो ड्राइवर को भी नींद आती है तो उस सुत रहा था तो उनको नींद नहीं आएगी नहीं आ रही तो बोलो देखना होगर गुंबद खजरा आओ बरेली चलते हैं देखना होगर गुंबद खजरा देखना होगर गुंबद खजरा आओ बरेली चलते हैं चलते हैं आला हजरत आला हजरत आला हजरत के रोज़े से शहीद मदीना देखेंगे माशाअल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत ताजदारे मदीना जश्न ईद मिलादुन नबी सरजमीन कसैया मधुपुर और मायहले सुन्नत नहीं इनके में 12 बज गया है नारा ऐसे नारे तकबीर तब उन्होंने वो करा अल्लाह अकबर हैं 10 बजे जो नारा लग रहा था उसे कहाँ नारा लग रहा
लगेगा। मैं नारा लगाता हूँ, मैं खुद लगाऊंगा। कलेजे में ताकत हो तो जवाब दे के दिखाओ। नारे मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, खानदाने आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, सबा भाई, शायर इस्लाम दिलबर शाही। ये ठीक है, अपने मुंह मियां मिट्ठू। क्या करे, जब कोई नहीं करेगा तो हमको करना पड़ेगा। इश्क़ महकिल है जिसमें शामिल न हो, ऐसा लड़का जाए कान में सुने और मोबाइल लाके दिखावे, मतलब बेटा लिखा पढ़ा है कि पढ़ा लिखा, तो लिख करके दो। तुम हमें मोबाइले थमा दे रहे हो कि सुन लीजिए और पढ़ दीजिए, तो फिर मोबाइले में सुन लो, का परेशान मोबाइल ही में सुन लो। उधर सुन के आ रहा है, इधर आके बोल रहा है यही पढ़ दीजिए। बोले नहीं हजरत, हम लोग पता करना चाह रहे हैं कि ओरिजिनल दिलबर शाही आया ना डुप्लीकेट आया। हमने कहा तो तब जितने कलाम बोलो मैं सब पढ़ दूंगा। तो मैं सबा भाई, मैं आपके ख्वाहिशों का एहतराम करते हुए मैं वो मतला सुनाता हूँ। थोड़ा सा जोर लगेगा और आपको भी लगाना। वो मेरा भाई जैसे बोल रहा है उस हिसाब से पतरा बड़ा हिल रहा है। नहीं वजन ज्यादा नहीं है, बैलेंस नहीं बन पा रहा। मैं वो मतला सुनाता हूँ। कह दीजिए सुभान अल्लाह। जरा एक बार हाथ उठा के कह दे या रसूल अल्लाह। सुनिए। न तुम चलाते हो दुनिया, न हम चलाते हैं। जोर लगाना, हिम्मत करना। मैं जबरदस्ती नहीं कि आप बहुत जोर कहो। मजमा जितना है यहीं बीतिया में तो इससे भी कम था, इससे भी कम थे लोग, लेकिन वहाँ भी मैंने बहुत देर पढ़ दिया था। तो यहाँ तो उसका दुगुना है, तो उसका दुगुना पढ़ दूंगा मैं। हाँ, न तुम चलाते हो दुनिया, न हम चलाते हैं। न तुम चलाते हो दुनिया, न हम चलाते हैं। खुदा के फज़ल से, खुदा के फज़ल से, खुदा के फज़ल से शाहे उमर चलाते हैं। अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी और माए अहले सुन्नत। बहुत अच्छे माशाल्लाह, क्या कहने। शेर पढ़ देता हूँ जो बगैर पानी के कश्ती नहीं चला करती। बताइए उतने दूर से आवाज आ रही है, आप क्या कर रहे हैं? बगैर पानी के कश्ती नहीं चला करते। बगैर पानी के कश्ती नहीं चला करती, मगर वली तो खुदा की कसम चलाते। बरेली शरीफ, बरेली शरीफ।
अच्छा देखता हूँ, मैं कोशिश करूंगा मेरे भाई, मैं इस कलाम को मुकम्मल कर लूँ, मैं सुनाऊंगा इंशाल्लाह। लेकिन 2 तरन्नुम में पढ़ता हूँ, सुनाना कौन से तरन्नुम में है या दोनों में आधा आधा कर देना, है ना? हाँ। न तुम चलाते हो दुनिया न हम चलाते हैं, खुदा के फज़ल से शाहे उमम चलाते हैं। अब एक शेर मनकबत का पढ़ूं मोहब्बत के साथ, जिन्हें ख्वाजा से मोहब्बत है वो एक बार हाथ उठाए कह दे सुभान अल्लाह। अल्लाह खूब बरकत दे।